दोस्तों यह अफ्रीका के घास के मैदानों में पाए जाने वाला सेक्रेटरी पक्षी। इसकी ऊंचाई 4.3 फीट तक होती है और यह चील और बाज की ही प्रजाति का सदस्य है। यह बाज की ही तरह सांपों को मारकर खाने में बहुत ही एक्सपर्ट है। इसके पंखों का फैलाव लगभग 7 फीट के करीब तक होता है, जबकि वजन 4 किलोग्राम के आसपास होता है। जब यह किसी सांप का शिकार करता है तब अपना पैर बिल्कुल क्रिस्टियानो रोनाल्डो की तरह चलाता है, यानी कि सांप के काटने से 100 गुना तेज गति से, और सांप के सिर में इतनी तेजी से वार करता है कि कोबरा जैसे सांप को भी एक ही झटके में काम तमाम कर देता है। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।